وقل اللهم اعبدوا الله اياه وبالوالدين احسانا اما يبلغن هذا الكبر احدهما او كلاهما فلا تقل اللهم موت ولا تحرمها وقل اللهم قولا كريما صدق <applause> الله العظيم وصدق رسوله الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما

अल्लाह करीम हम सब के जितने रिश्तेदार हम और हमारे बहुत हो गए अल्लाह करीब सब की बख्शि करता हूँ मेरे आका करीम रूस रहीम साला तसीब ने इरशाद पाया कि तुम ऐसी कौन हो तुम्हारे ऊपर अल्लाह का ऐसा इनाम है अगर दो सौ बंदा मिलकर किसी हक की हाथ के अंदर शपाश कर देता है दुआ करता है अल्लाह ताला उनकी दुआ पर मरने वाले की बख्शिश करवाता फिर इस क्रम को और मज़ीद आम फरमाया और फरमाया अगर सौ बंदा मिलकर किसी के हक़ हाँ में दुआ कर देता है तो अल्लाह ताला उसकी बख्श और मफ़त फरमाया फिर इस क्रम को मजीद आम फरमाया और फरमाया से आपकी अदी से मुबारक मेरा ने फरमाया कि अगर किसी मोमिन के जनाजे के अंदर चालीस बंदा शामिल हो जाता है अरबाऊना राजन चालीस बंदा मिलकर उस मरने वाले के हक़ हाँ में दुआ करता है शफा अब मुला उन चालीस बंदों की दुआ पर अल्लाह ताला तीन बख्शिश और आनंद मेरी ऐसी कौम मेरे आका ने फरमाया कि मिलकर रब की बारगाह में दुआ कर देती है अल्लाह उसकी मैत की बख्शिश और कर जिसका कर्म उसका फजल कितना आम हो यदे अल्लाह रबुलम की तरफ से एक बहुत बड़ा तोहफा है उसकी एक बहुत बड़ी हिनाय है जिंदगी के अंदर भी मरने के बाद भी वालदे के हकूक़ हम सब के ऊपर लाजक है कुरान हकीम के अंदर अल्लाह के कुरान ने हमें एक प्यार अदा फर्मायाल्ला मेरा हबीब तेरे रब ने यह फैसला किया है लाताबुदू किसी की इबादत जायज़ नहीं है जा हो सिवा उस फालि इबादत के लाए सजदे के लाए ज़ात है तो सिर्फ़ रबुलबीद की जात चाहे वो इबादत फैली हो चाहे इबादत बदनी हो कौली हो चाहे ज़ाती हो सिफाती हो तमाम इबादत ना उस रंग की ज़ात के अंदर कोई शरीक है ना उसकी सिफात के अंदर कोई शरीक है ना उसकी इबादत के अंदर कोई गुजरा जो फैसला किया है अल्लाह किसी दूसरे की इबादत जायज़ नहीं है और इसके आगे फरमाया कर। अब देखिए यहाँ वो अपनी इबादत का जिक्र दे रहा है हुक्म दे रहा है अपनी इबादत के बाद अपनी जान के सदे के बाद मखलूक में सबसे पहला जो हक था वो वाल का बयान फरमाया बिल वाल अपने माँ बाप के साथ साथन सलूक करो उनके साथ भलाई अख्तियार करो फरमाया इमांगलो गाँ किस वक़्त उनके साथ उसने सलूक करना है। पर हर वक़्त वो तुम्हारे हुसन सुलूक के मुस्तक हैं उनके साथ आशाई करो अच्छा सलूक अख्तियार करो आज कायनात अपने आप को कितनी महजब कहती है दुनिया अपने आप को तरक्की याफ्ता कहती है जो और दीगर अव आदम जो हैं वो कहते हैं हम ज़्यादा तरक्की याफ्ता हैं हमारे पास इंसानियत के सबसे ज़्यादा हकूक़ हैं हम खैर खा हैं कौम के अपने आप को वो लोग जो है वो तरक्की मजीद करते हैं और इंसानियत के हकूक़ का एक बहुत बड़ा ढोंग लाते हैं वो लेकिन क्या मैार है उनके यहाँ और हमारा दीन दीन इस्लाम हमें क्या के सिखाता है उनके यहाँ वालदान का क्या मैार है मगरब को देख लीजिए जब वालदे बूढ़े हो गए चलने फिरने से बाजू हुए उन्होंने क्या कहा ओल्ड हाउस बना दिए गए क्या माँ बाप बूढ़े हो चुके हैं घर के अंदर बच्चों को तकलीफ़ होती है उनके खांसने से घर में जरासीम फैलते हैं और हम दस्तार होते हैं हमारे घर का माहौल ख़राब होता है बच्चों के आराम के अंदर खलल पड़ता है अब उन्हीं को ओल्ड हाउस के अंदर मुंतकोजा हफ्ते के बाद महीने के बाद बेटा रस्मन जाता है खिड़की के बाहर उसको देख कर वहाँ से हेलो आय करने के बाद उनका महीने का जो खर्च है वो बच्चा अदा करने के बाद ना उनको टाइम दिया ना मुलाकात की वहाँ उनको छोड़ कर वापस आ गए वो लोग अपने आप को इंसानियत के हकूक़ के दावेदार जो हैं उनका ये तर्ज ज़िंदगी है और ये सलूक है और इधर आइए इस्लाम ने हमें क्या ग्रमाया बिल वाले माँ बाप के साथ हर वक़्त उसने सलूक रवाना लेकिन प्रमाया इमां वन इन नकल केबल जब उनमें से कोई बुढ़ापे की हालत के अंदर पहुँच जाए फिर उनके हकूक़ और ज़्यादा बढ़ जाते हैं हर वक़्त तुम्हारे उसने सलूक के मुस्तक हैं लेकिन प्रमाया इमां वन नकल केबल आहदो और औकिला होगा माँ बाप में से कोई एक या दोनों बुढ़ापे में जब पहुंच जाए फरमाया फिर उनके हकूक और बढ़ गए हैं अब किस तरह उनके हकूक बढ़ गए हैं फरमाया अल्लाह तकुल्ला उफ़ वला तन्हर अब अपनी जुबान को भी समेट लो अब अपने अंदाज भी बदल डालो अब अपने रवैये और सलूक जो है उनको भी तब्दील कर डालो मालिक अब क्या करना है फरमाया आप और ज्यादा मोहताज हो जाना अब तुम्हारे जायों के अंदर तुम्हारी गुफ्ता के अंदर तुम्हारे अखलाब के अंदर और ज्यादा नरमी शक्त और मोहब्बत और मिठास पड़ जाए अपने अखलाक को इतना आली कर लो कि उनके सामने अपनी को अपने लगों को भी सी मालिक किस तरह फरमाया ला हुमा, इतना मोहतात हो जाओ अब उनके सामने ऊंचा बोलना तो दर के तक भी नहीं कहला हर हुमा, अब उनके साथ

जिस वक़्त माँ बाप बुढ़ापे की हालत में पहुँच जाते हैं उनकी तबीयत के अंदर जिस तरह बचपन होता है कोई मासूमियत लौट आती है उनके अंदाज के अंदर वो बचपन वाला ज़माना लौट आता है तो फरमाए उस वक़्त इतना मोहताज होना है खुश नसीब बेटा हो या बेटी जिसे ये मुजसर आए कि माँ बाप उस चारपाई के ऊपर है उनका बौलो बराग उसी चारपाई के ऊपर है तो फरमाए उस वक़्त ये ख्याल रखना है अल्लाह जिस औलाद को ये तोफ़ी और शहादत बख्शे कि वो उन्हें शादत नसीब हो माँ बाप की खिदत की बुढ़ापे की हालत के अंदर फरमाया अगर उनका बराज, और बराज आज कप्बाखाना और पेशाब चारपाई के ऊपर आ जाए फिर उसको किस तरह साफ करना है आहा। आपने फरमाया कि उसके साफ करने का इस्लाम लिजाद का सिखाता है कि बेटा अपने मुँह के ऊपर कपड़ा भी ना रखे मालिक कपड़ा क्यों रख रहा है कपड़ा तो उस गंदे किसी उस गलादत से जो सामने पेशाब या बखाना पड़ा है उससे नफरत आ रही है और इंसानी फितरत के अंदर शामिल है इंसान गंदगी से नफरत करता है अब कपड़ा मुंह पर रखा जा रहा है उस गंदगी से नफरत के लिए लेकिन इस्लाम ये हुक्म देता है कि तो उस वक़्त बूढ़े या बाप है या माँ है उसकी तबीयत के अंदर इतनी मासूमियत आ चुकी होगी वो समझेगी कि आज औलाद को मेरे जिसम से बदबू आ रही है और मुझसे नफरत करते हुए अपने नाक के ऊपर कपड़ा ढांप रहा है और मैं उस वक़्त अपने नाक पर कपड़ा भी नहीं रखना मुस्कराते चेहरे के साथ मुस्कराते पेशानी के साथ उनकी उस हजार को और गंदगी को साफ करना है उसका यह मतलब है कि उनकी सफाई करते हुए इतना मुस्कराते रहना चाहिए और इतनी नरमी के साथ उनके साथ बात करनी चाहिए कि वो उनकी तबीयत की जो मासूमियत है उसका भी ख्याल रखना लहजों का भी ख्याल रखना है

फरमाया फिर उनके लिए अपने दोनों हाथों को रब की बारगाह में उनकी खिदमत के अंदर भी कोई कमी और कसर ना उठा और उसके बाद जब इस हालत को पहुँच जाए उनका विसाल हो जाए जब जा जिंदा हों और तुम्हारे रेम व करम पर आ जाए तो फरमाया फिर खुद उनकी खिदमत भी करो और खिदमत करने के बाद फिर रब की बारगाह में अपने हाथों वक्त दिलाऊंगा जना हर जुल्ले में रामा अपने दोनों हाथों को परों को बिछा कर उस रब की बारगाह में दुआ करो दुआ किस तरह करनी है रब फिर हम होगा कमा रब बयाजी सगीरा मालिक इन दोनों के ऊपर रहम फरमा जिस तरह बचपन के अंदर इन दोनों ने मुझे प्यार के साथ तो ये दुआ खुद रब का कुरान सिखा रहा है फरमाया वालिदैन के लिए बख्शिश की दुआ भी करनी है मफरत की दुआ भी करनी है और उनकी खिदमत के अंदर भी जो कसर उठा है और आइए अल्लाह के कुरान से किस अंदाज के साथ रब के कुरान ने हमें उसकी बारगाह के अंदर के मांगना सिखाया दुआ का सिखाया और क्या कर सकते हैं हम अपने बहुत को ग्रहण के लिए। एक इंसान अगर पौत हो जाता है मरने के बाद उसके हकूक़ क्या है वालदान के हकूक क्या है तो फरमाया वालदान के हकूक़ में से मरने के बाद सबसे पहला हक हाँ उनका नमाज जनाजा उनकी नमाज जनाजा पढ़ी जाए और हुक्म क्या है नमाज जनाजा पढ़ने का कौन तो पढ़ा है नमाज जनाजा सबसे पहला हक हाँ अगर बाप फौत हुआ है पहला हक हाँ जनाजा पढ़ाने का बेटे का है बाप है या माँ है उसका जनाजे पढ़ाने का सबसे बड़ा हकदार जो है वो बेटा है लेकिन आज हमारी हालत और कैफियत ये है हम इस्लाम से इतना दूर होते चले गए जनाजा पढ़ाना तो दूर की बात है हम में से अक्सर ऐसे होते हैं जिन्हें पढ़ना भी नहीं आता और हम रस्मन तौर पर जनाजे के अंदर शामिल हो जाते हैं कितने हम में से ऐसे हैं जिनको दुआए मफरत और वो जनाजे की दुआ जो है हमें से कितने यहाँ पर बैठे होंगे इल्ला माशाल्लाह बहुत सारे ऐसे भी बैठे हैं जो याद भी हैं लेकिन अक्सरीत की बात कर रहा हूँ उस वक्त भी नमाज जनाजा की दुआ हमको याद नहीं होती और हम किस तरह लोग कर रहे होते हैं उस मैत के साथ रस्म शामिल होते हैं तो हम लोगों के दिखलाने के लिए तो शामिल हो गए उस मैयत की बख्शिश की दुआ के लिए तो शामिल ना हो फिर अल्लाह भला करे कुछ ऐसे लोगों का भी कि उम्मत को उस दुआ से मालूम रखने के लिए लोगों ने ऐसे तरीके और ऐसे रहाते बना लिए अक्सरीत तो ऐसी थी जिनको जनाजा के अंदर वो दुआ याद भी ना थी और अगर जनाजे के बाद दुआ का कहा गया कि अब चलो सब लोग जो है उसके अंदर दुआ के अंदर शामिल हो जाए अक्सरियत तो शामिल ना हो सकी चलो बाद के अंदर अपने अल्फाज के अंदर रब की बारगाह में दुआ की जाए उस दुआ के इनकार के ऊपर और वजूब और सबूत के ऊपर हमने उम्मत को इतनी तफरका के अंदर डाल दिया हमने इतनी ग्रोह दर तकसीम शुरू कर दी कि उस रब की ज़ात से मांगने पर भी हमने मुख्तफ किस्म की आ राह बनाई भाई आपका अपना एक मिजाज है अगर आप मांगना चाहते हैं या नहीं मांगना चाहते वो आपका अपना तरीका है उसको अपनी जात तक मालूम कर बजाय इसके क्या मोहम्मद के अंदर जो सफर का फैलाएं तलाब फैलाएँ तो इसकी इस्लाम के अंदर कोई कतन नहीं है बात मांगने की या ना मांगने की जवाब की या ना जवाज की उसके ऊपर भी सो दलाल मौजूद करीम रोफरिम तो ने इस को इतना फास रखा अभी कुछ देर पहले मुझसे एक भाई पूछ रहे थे कि रात को अगर कहीं चले जाएं, तो किसी के वक़्त फातह पढ़ा जा सकता है तो मैंने कहा चलो इस मसला की वजह की हो जाए ताकि बहुत से लोगों के अंदर हो सकता है तो शहूको शबा अब देखिए एक इबादत इबादत की दो किस्में हैं एक तरजीदी और एक गैर तरजीदी मैं आसान लफ्ज़ों के अंदर इसकी वजहत करता हूँ तरजीदी वो होती है जिसकी कैद कर दी और गैर तरजीदी वो होती है जिसकी कैद शरीत मुतारा ने मुकर्रर नहीं की अब तरजीदी क्या है और गैर तरजीदी क्या है फ़र्ज किया नमाज है दिन के अंदर हमारे ऊपर पाँच वक्त के अंदर फ़र्ज है अब एक बंदा कहे कि मैंने दिन के अंदर पाँच मतलब फ़र्ज है मैंने छठा फर्ज भी अदा करना है तो वो किताबुल्ला से ज्यादती कर रहा है शरीयत मुतारा के ख़िलाफ़ कर रहा है तुम शरीयत ने पांच नमाजें फ़र्श की हैं वो अच्छे हैं कैसे फर्ज कर सकता है जब सुबह के दो फर्ज हैं एक बंदा जब मैंने तीन फ़र्ज पढ़ने हैं वो नहीं पढ़ सकता क्योंकि अल्लाह के कुरान ने मुतफ़ा ने दो फर्ज मुकर फरमा दिए हैं तो कोई बंदा तीसरा फर्ज नहीं पढ़ सकता अब बात आ जाए नवाफिल की तो अब नवाफिल की तदवीद नहीं है गैरमकै आप दो पढ़ें आपकी मर्जी आप चार पढ़ें आपकी मर्जी पांच पढ़ें दस पढ़ें बारह पढ़ें सौ पढ़ें हज़ार लाख पढ़ें करोड़ पढ़ें सारा दिन और सारी रात नफल पढ़ते रहें इसकी शरीयत ने कैद नहीं लगाई आप जितनी मतबा पढ़ें पा सकते हैं इसी तरह दुआ इबादत गैर तक है और इसकी शर्त और कैद मुकरर नहीं है मेरे आका करीम रूबाल इस्लाक तस्वीर की बारगाह में बारदाह इस मसला को लेकर आए और अल्लाह भला करे उनका उन्होंने ये मसला महबूब करीम से पूछा और ने कुरान करीम की आयत नाजिल फरमा कर क्या मत तक हमारे लिए आसानी पैदा हो जब आका करीम रौफ़रम सला नसलीम ने इबादत का नमाज के अवकात बयान फरमाए मेरे आक करीम रौफ़रम सला वसलीम ने इशा फरमाया कि तीन वक्तों के अंदर सचदा जायज़ नहीं है तो सब आप जानते हैं रवाल के जो वर्गत हैं

क्म आया फरमाया मेरे बंदों को फरमा दो मुझसे दुआ करो असत जिब लगो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करता अब श्याब कराम आका की बारगाह में हाजिर हुआ या रसुल्ला इस फरमाती हूँ रब का हुक्म आया है कि मुझसे दुआ करो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूँगा अरस की या रसुलल्ला क्या सजने की तरह जिस तरह सजदा थी अवकात के अंदर शरीय ऐसा वक्त भी है जिस वक्त के अंदर अगर दुआ की जाए तो रब नाराज हो जाता है क्या दुआ की किसी दूसरे के ऊपर मुमानियत है इस खुद के सवाल पर इस आयत आयत के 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 जवाब अंदर अंदर अल्लाह ताला ने की दूसरे बारे कर रहे इजा करीब होने वो को मेरे साथ फरमा मैं तुम्हारे हर वक्त करीब अब दुआ का मसला था कि दुआ किस वक्त की जाए फरमाया उजीबो दुआ करने वाला जब मेरी बारगाह में आए मैं उस वक्त उसकी दुआ को चाहे वो दिन के दस बजे आए चाहे दस बज के नौ मिनट पर आए चाहे चाहे चौबीस घंटे में जिस वक्त आए मेरी बारगाह दुआ का वक्त भी मुकर्रा हो जाए बल्कि आयत है बारगाह में, में जब नमाज पढ़ लो तो फिर क्या करो अला रब का फरगब नमाज पढ़ने के बाद फिर रब की बारगाह में दुआ की तरफ रंगत करो तन सब जब किसी इबादत से सारे रब के गब फिर अपने रब की तरफ राग जाओ फिर उस तरफ़ कर जिस तरह आप मेहनत करते हैं जमीन के ऊपर पहले नाली फेरते हैं हर चलाते हैं फिर खाद डालते हैं पानी लगाते हैं फिर अपनी उस फसल की कटाई करते हैं अब एक बंदा सारी मेहनत करे और मेहनत करने के बाद उसकी दाना जो है धेय जो है उसको हासिल ना करे तो फिर सारी मेहनत राय ना जाए इसी तरह जितनी भी इबादत हैं फरमाया दुआ हर इबादत का चाहे आपने नमाज पढ़ी चाहे आपने नवाकन पढ़े शलाकत कुरान की जो भी आपने इबादत की फिर इबादत करने के बाद इला रब का परग, फिर अपने रब की तरफ रगबत करी अब रगबत रब की बारगाह में दुआ के साथ रगबत भी हो सकती है तो नमाज के बाद फर्ज कृपाया नमाज़